एक बीमारी इतनी खराब होती है, अगर हमारे घर में वो बीमारी हमारे भाई को, पिताजी को, हमारी बीबी को या बहन को, बच्चे को, किसी को अगर हो जाए तो आप उसे बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि बीमारी ऐसी है। बीमारी कौन सी है? जो चीज आपसे शेयर करने जा रहा हूं, अगर आपने इस चीज को निभा के इस्तेमाल कर लिया, ये बीमारी आपके पड़ोसियों की भी दूर हो जाएगी मालिक के हुक्म से। आपको ये बीमारी नहीं रहेगी। बीमारी कौन सी है? बहुत लोग ऐसे हैं जब रात में सोते हैं तो खर्राटे लेते हैं। खर्राटे, इतने जोर जोर खर्राटे लेते हैं, अगर आपके कोई दाएं बाएं अगर सो रहा है, लिट रहा है, तो उसकी आंख खुल जाती है, उसकी नींद खराब हो जाती है। और आप तो मजे से सोते हो, आपको तो कुछ पता ही नहीं है आप कर क्या रहे हैं। जिस भैया को रात में खर्राटे आते हैं और जोर जोर खर्राटे लेते हैं, एक हो गया। दूसरी बात, अगर आप करवट से पड़ गए तो मुंह से पानी चलना शुरू हो जाता है, मुंह से राल चलनी शुरू हो जाती है, मुंह से पानी चलता है। जब सोते हैं ना तो मुंह से पानी चलना शुरू हो जाता है। अगर आपके मुंह से पानी चलना शुरू हो गया, आप ये समझ लीजिए कि आपके पेट में कीड़े हैं। आपके पेट में जून भी हो सकते हैं। कीड़ा बारीक भी होता है, कीड़ा बड़े वाला भी होता है, जिसे जून भी बोलते हैं। जिसके पेट में कीड़े हैं, या खर्राटे लेते हैं, या आपके लीवर में कोई दिक्कत आने की वजह से मुंह से पानी चलता है, रात को जब सोते हैं मुंह से राल चलती है। जो बच्चा मूंधा सोता है, मुंह के तान, पेट के तान सोता है, 10 साल से ऊपर ऊपर होना चाहिए। 10 साल से नीचे बच्चे को मेरी दवाई मत देना। मेरी दवाई 10 साल से नीचे बच्चे को नहीं देना है। जो छोटा बच्चा है 10 साल से, और 10 साल से ऊपर बच्चा है, तो आप मेरी दवाई बेचिंत होकर दे सकते हैं। दवाई सब आयुर्वेदिक होती है। ना तो आपको खर्राटे आएंगे, ना आपके मुंह से राल चलेगी, और भैया ना आपके पेट में जो दिक्कत है ना, जो कीड़े अगर आपके पेट में बन गए हैं, लेटरिन पोटी जाते हैं तो बारीक बारीक कीड़े आते हैं, वे सब खत्म हो जाएंगे। लिख लीजिए, जो चीज आपसे शेयर करने जा रहा हूं, आपको ये चीज लेनी है। किसी किराने वाले की दुकान पे, पंसारी की दुकान पे जाइए और ये सामान लेके आइए। सबसे पहले नंबर पे आपको लेना है क्या? इसमें लेनी है आपको कुलंजन की जड़। कुलंजन, कुलंजन एक अदरक टाइप का होता है। जैसे अदरक होता है ना, सूखा अदरक होता है या गीला अदरक होता है, इसी तरह का होता है। ये लेनी है कुलंजन की जड़ आपको 30 ग्राम। 30 ग्राम 30 ग्राम कुलंजन की जड़ लेनी है। और दूसरे नंबर पे 50 ग्राम लेनी है आपको अजवाइन। ठीक है जी, 2 सामान हो गए। तीसरे नंबर पे आपको क्या लेना है? फिर लेना है आपको सौंठ, जिसे सूखा अदरक भी बोलते हैं। ये लेना है आपको 20 ग्राम सौंठ, 20 ग्राम। और चौथे नंबर पे आपको लेनी है कलवंजी। कलवंजी जो काली होती है ना, ये काली पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी। कलवंजी लेनी है आपको 30 ग्राम। और भैया फिर आपको लेनी है 50 ग्राम लेनी है सौंफ। फिर क्या, और आगे क्या लेना है? फिर आपको इसमें एक मुलायठी लेनी है। मुलायठी लेनी है 30 ग्राम। ठीक है जी, ये सब सामान हो गए। और आखिरी नंबर पे आपको क्या लेना है इसमें? नहीं, अभी 2 सामान और बचे हैं। दूसरे नंबर पे आपको लेनी, ये चौथे 5वें नंबर पे आ गई आपकी मुलायठी। मुलायठी भी लेनी है आपको 30 ग्राम। और लास्ट में लेनी है, ये मुलायठी लेनी है आपको 30 ग्राम। और लास्ट में सबसे आपको क्या लेना है? छोटी बड़ी हरड़। छोटी बड़ी हरड़। ये सारा सामान लेके आइए किसी पंसारी की दुकान पे से। 100 का 200 का हंगे लग जाएंगे। 200 250 300 रुपये में, 100 200 रुपये में हंगे लग जाएंगे। एक चीज मैं आपको फिर याद दिलाता हूं, ये कुलंजन की जो जड़ होती है अदरक टाइप होती है। जो अदरक होता है जैसा, ऐसे ही आती है। ये आपको 3 तोले लेनी है, 30 ग्राम लेनी है। इन सारे सामान को आप ला के, थोड़ा अगर गीली, पहली बात तो गीली मिलेगी नहीं, इसे ग्राइंडर में डाल के बिल्कुल बारीक पाउडर कर देना है।
और भैया बिल्कुल बारीक पाउडर करने के बाद अगर 10 साल से ऊपर बच्चा है तो आप इसकी मात्रा कितनी देंगे? जितना चना का आकार होता है ना, चने का आकार होता है, सुबह खाली पेट, शाम को खाना खाने के 1-1.5 घंटे के बाद गर्म पानी से खिला दीजिए। खराटे नहीं लेगा बच्चा, बच्चा मूंदा नहीं लेटेगा, बच्चे के पेट में जून है, कीड़े हैं। वैसे अगर बच्चे के पेट में किसी के कीड़े हैं तो एक चीज दे दो, कीड़े तो उससे भी निकल जाएंगे। जो आड़ू आता है ना, आड़ू के पत्ते पीस के थोड़ा सा वो पिला दो, 2-1 फेरी, ऊपर से थोड़ी चीनी या बूरा खिला दो, 2-1 बार खिला दो, बच्चे के तो कीड़े वैसे भी निकल जाएंगे। आड़ू के पत्ते खिला दो, बच्चे के कीड़े पेट के तमाम बार निकल जाएंगे। रही बात, आपके मुंह से राल आती है, जब रात में सोते हैं मुंह से पानी चलता है, मुंह से राल चलती है और खराटे आते हैं, तो आपको कितनी लेनी है ये चीज? 1 चम्मच के 3 पुड़िया बनानी है। 1 चम्मच की 3 पुड़िया बना लो। 1 पुड़िया सुबह खानी है, 1 पुड़िया शाम को खानी है। सुबह खाली पेट लेनी है गर्म पानी, गुनगुने पानी से, और शाम को लेनी है खाना खाने के बाद। यानी कि आपने खाना 5 बजे, 6 बजे, 9 बजे कभी भी खाया है, आपको ये रात में जब लेनी है, जब ये देखो भाई हमें सोना है, जो आप दवाई है मुंह में डालो, ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पीना है। ये 30 से 40 दिन आप इस्तेमाल कर लीजिए, आपके मुंह से राल नहीं चलेगी, आपको खराटे नहीं आएंगे। और भाई मेरी इस वीडियो को आप इतना फैलाइए, इतना शेयर करिए, मुझे आपसे कोई लालच नहीं है, ठीक है जी। इंसानियत के नाते मैं आपको ये चीज़ शेयर कर रहा हूँ। मेरे पिताजी ने जो मुझे बताया है वही चीज़ मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। मेरे पिताजी का नाम मैं बता चुका वैसे कई बार, डॉक्टर सगीर मेरे पिताजी का नाम रहा। अब वे दुनिया में नहीं है। 81 साल की उम्र में मेरे पापा चले गए। माता जी तो मेरी 17-18 साल पहले चली गई थी। पापा वैसे मेरे भी 4था-5वां साल है, अभी चले गए हैं। अकेला हूँ भाई, या तो आप ऊपर वाले का सहारा है या फिर आप लोगों का सहारा है, ठीक है जी। मेरी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी भाइयों का भला हो जाए। और कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसका पाउडर बना के, चूरन बना के किसी कांच के बर्तन में धर लो। 1 चम्मच की 3 पुड़िया बनानी है। 1 पुड़िया सुबह खा लो, 1 शाम खा लो, ठीक है जी। बड़ा आदमी के लिए कह रहा हूं। और अगर 10 साल का, 11 साल का, 12 साल का बच्चा है तो जितना चने का आकार होता है, चने के आकार जितनी सुबह शाम खिला दो, बच्चा खराटे नहीं लेगा, बच्चे के मुंह से राल नहीं चलेगी। और बहुत से लोग तो ऐसे भी होते हैं, जब रात को सो जाते हैं ना तो दाने से चबाते हैं, कटर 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 कटर, दांत किरड़ते हैं, दांत चबाते हैं। आप उसमें बड़ा है या कोई बच्चा है, दांत चबाने की बीमारी भी खत्म हो जाएगी, मुंह से राल नहीं चलेगी। और आपको चलते चलते एक लास्ट में बात बता दूं, अगर किसी को मिर्गी का दौरा पड़ता है, किसी भैया को, बच्चे को अगर मिर्गी का दौरा भी पड़ता है, मुंह से जगूड़ आते हैं, हाथ पैर टेढ़े हो जाते हैं, हाथों के हाथों में रह जाता है, उसे ये खिला दीजिए। मालिक के हुक्म से मिर्गी का दौरा नहीं रहेगा। और कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि दिमाग में कीड़ा है, नाक में दवाई डाल दो। ये बकवास बात होती है भाई, कीड़ा वीड़ा नहीं होता है। वो जो पहले जमाने की बात थी ना, कभी 50 साल 40 साल पहले पुराने जमाने में ये लोग कहते थे कि दिमाग में कीड़ा है, इसके तो 2 बूंद नाक में दवाई डाल दो, कीड़ा निकल जाएगा, मिर्गी का दौरा खत्म हो जाएगा। ये बकवास है, ढकोसले हैं, नहीं कराना चाहिए। और सबसे लास्ट बात आपको एक और बता दूं, सबसे लास्ट बात, बहुत काम की बात बता रहा हूं। यदि किसी को सांप डस ले, सांप काट ले, झाड़ फूंक के चक्कर में ना आए। अगर किसी को सांप काट ले तो भाई मैं आपको आगाह कर रहा हूं, तो झाड़ फूंक के चक्कर में ना आए, किसी के चक्कर में ना आए। आपको क्या काम करना है, सीधा सरकारी हॉस्पिटल जाना है, और सरकारी हॉस्पिटल में इस चीज का इलाज है, ट्रीटमेंट है, एक से एक ट्रीटमेंट है, एक से एक इंजेक्शन है। आपका कोई चार्ज पैसा थोड़ी लग रहा है। यदि अगर किसी के साथ में ऐसी दुर्घटना घट जाए, ये घटना घट जाए, किसी को सांप काट ले, तो भाई झाड़ फूंक का इलाज
देखो, अगर सपोज करो कि अगर मुझे सांप ने काट लिया, या मैं जहर का इंजेक्शन अपने लगा लूं, अगर मैं झड़वाऊंगा, क्या वो जहर झड़वाने से निकल जाएगा? नहीं निकलेगा। इसी तरह जब सांप काटता है, वो भी ये समझ लो कि वो भी एक जहर का इंजेक्शन ही होता है। जहर का इंजेक्शन, और काला सांप हो या वैसा सांप हो, कैसा भी सांप हो, जब ये काटता है तो जहर जो है इंसान के शरीर में प्रवेश हो जाता है। तो भाई वो झाड़ फूंक से नहीं जाता है, झाड़ फूंक होती है ओपरी चीज की। अगर किसी को ओपरा पराया है, उसकी झाड़ होती है। भाई सांप के कांटे की झाड़ नहीं होती है, इसका ट्रीटमेंट होता है। आप सरकारी हॉस्पिटल जाइए, एक से एक हॉस्पिटल है, बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं, बड़े बड़े ये जो जिले हैं हमारे, बड़े बड़े जिले हैं, दिल्ली है, राजधानी है, पानीपत है, बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल, करनाल है, सब जगह सब हॉस्पिटलों में फ्री इलाज होता है। अगर किसी के साथ में ये घटना घट जाए तो मेरे भाई झाड़ फूंक के चक्कर में ना रहे, नहीं तो आप अपना आदमी खो दोगे, उसकी मृत्यु हो जाएगी। सांप काटने का मतलब यह है कि ऐसे हो जाता है कि जैसे कि जहर का इंजेक्शन लगा दिया और आदमी के शरीर में जहर पहुंच गया। जब तक दवाइयों का असर, जब तक एंटीबायोटिक इंजेक्शन नहीं मिलेंगे, वो जहर खत्म नहीं होगा, झाड़ फूंक से खत्म नहीं होता भाई। ठीक है, अच्छे से अच्छे डॉक्टर को, सरकारी डॉक्टर को दिखाइए, बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं जहां आपका कोई पैसा नहीं लगता है। ठीक है, अगर कोई गुस्ताखी होगी तो मुझसे मैं अपनी माफी चाहता हूं। मेरी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों का भला हो जाए। ठीक है जी। और मिर्गी के दौरे में भी ये दवाई मेरी काम करती है जो मैंने आपको शेयर करी है। अगर किसी को मिर्गी का दौरा पड़ता है, किसी भी प्रकार का दौरा पड़ता है, और दौरा पड़ने वाला जो होता है ना, जब उसे दौरा पड़ता है, उसे नू नहीं पता कि तू कहाँ खड़ा है। दौरा पड़ने से पहले तो उसे पता है कि तू कहाँ खड़ा है, और जब उसे दौरा पड़ता है ना, उसे नू नहीं पता कि तेरे पास में आग है या पानी है, वो कहीं भी गिर जाएगा, फिर उसे दिन दुनिया का कुछ नहीं पता रहता। ठीक है भाइयों, इसे सुबह शाम अगर किसी को दौरे की शिकायत है, खिला दीजिए, मालिक के हुक्म से दौरा भी खत्म हो जाएगा। जिसको दांत पीसते हैं, कटर कटर दांतों की आवाज आती है, दांत चबाते हैं रात को, वो भी दिक्कत ठीक होएगी। आपके मुंह से राल चलती है, आपको खराटे आते हैं, ये मालिक के हुक्म से, उस ऊपर वाले के हुक्म से आपकी दिक्कत ये सब ठीक हो जाएगी। ठीक है भाई, मेरी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और दुआ में भाई को याद रखें। नमस्ते, राम राम, आदाब।